अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे आप सब? ठीक है, उम्मीद है ठीक होंगे। सो गाइस, आपके भाई ने गाड़ी ले लिया है। 1 साल का इम्तिहान था, 1 साल इम्तिहान लिया है पूरा। यूट्यूब ने मेरे से इम्तिहान ले लेके आज अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब की अर्निंग आई है, तो मैंने कहा सबसे पहले अपनी गाड़ी लेते हैं। तो गाड़ी ले लिया है, ये है मेरी गाड़ी। तो गाइस स्टार्ट कर दिया है। तो बात इस तरह की है कि आप भी यूट्यूब पे अच्छा कंटेंट बनाएं, तो इंशाल्लाह आने वाले वक्त में साल डेढ़ में आप भी ये गाड़ी ले सकते हैं। मेन चीज़ ये होती है कि आवाम को खुश करना पड़ता है, अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखें। सबसे मेन चीज़ जो है वो कॉन्फिडेंस है। उमर भाई को मैंने स्पेशल इनवाइट किया है, हमारे साथ है मौजूद हैं राजा जी, राजा ज़ोएब ऑफ कश्मीर से। कश्मीर से। राय साहब बहुत अच्छा जी।